सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को और साथ ही बेल आइकन को दबाएं, जिससे जब भी कोई नई वीडियो अपलोड हो तो उसकी नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए। दोस्तों, आज की वीडियो में हम एक 150 वाट के इन्वर्टर सर्किट बोर्ड को रिपेयर करेंगे। दोस्तों, ये मैंने अमेज़ॉन से ख़रीदा है। इसके बारे में मैंने एक वीडियो पहले ही बना रखी है, जिसका मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूँगा, आप वहां से इसे देख सकते हैं। दोस्तों, इसमें समस्या यही है कि ये 700 से 800 वोल्ट आउटपुट सप्लाई दे रहा है। इसके लिए हम इस ट्रांसफार्मर में कुछ चेंजेस करेंगे। सबसे पहले दोस्तों हम इसका ट्रांसफार्मर निकाल लेंगे। अब इस ट्रांसफार्मर को बड़ी ही सावधानी से ओपन कर लेंगे। अब दोस्तों एक एक करके इन सभी कॉइल को हम अलग कर देंगे। अब दोस्तों इन कॉइल को निकालकर इसकी जगह हम 18 गेज कॉपर वायर की वाइंडिंग करेंगे। जैसा कि दोस्तों आप देख सकते हैं कि मैंने इन कॉइल को निकाल लिया है। अब मैं इस वायर से यहाँ पर वाइंडिंग करने वाला हूँ। दोस्तों, इसमें जो पहले कॉइल थी उसमें 15 टर्न्स थे, आपको इसमें करीब 20 टर्न्स लगाने हैं। दोस्तों, दोनों कॉइल में आपको एक समान टर्न्स लगाने हैं। अब इस पर हम अच्छे से टेप कर लेंगे। दोस्तों, आउटपुट साइड वाली कॉइल में मैं फिर से उसी वायर को यूज़ कर रहा हूँ। ये दोस्तों हमने वायर को फिर से इस पर लपेट लिया है। अब हम इस पर अच्छे से टेप कर लेंगे। अब हम फिर से ट्रांसफार्मर को पैक कर लेंगे। अब दोस्तों हम इस ट्रांसफार्मर को बड़ी ही सावधानी से सर्किट बोर्ड में फिर से लगा लेंगे। अब दोस्तों इसमें हम बल्ब लगाकर चेक करेंगे कि ये ठीक से वर्क कर रहा है या नहीं। दोस्तों, मैंने पिछली वीडियो में आपको बताया था कि इस पर बल्ब बिल्कुल भी नहीं चल रहा था, लेकिन अब आप देख सकते हैं कि इसमें बल्ब अच्छे से चल रहा है। तो चलिए दोस्तों, अब मैं आपको मल्टीमीटर की मदद से इसके वोल्टेज भी चेक करके दिखा देता हूँ। जैसा कि दोस्तों आप देख रहे हैं कि यहाँ पर 150 वोल्ट के लगभग दिखाई दे रहे हैं, क्योंकि दोस्तों अभी 100 वाट का बल्ब जल रहा है, तो इससे थोड़ा वोल्टेज डाउन हो गया है। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें, शेयर करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।